हेलो दोस्तों, माटेल मैकेनिकल यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज हमारे चैनल पे आप जो नए हो और टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो गाइज हमारे चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को टच करना, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइज देखिए मेरे पास आई है TVS XL 100 हैवी ड्यूटी। और गाइज देखिए आज का इस वीडियो में उसका इंजन में साउंड आ रहा है और साउंड के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो गाइज हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए उसका जो साउंड का प्रॉब्लम आया है वो साउंड किसका है और कहाँ से आया और उसका सॉल्यूशन किस तरह करे, वो इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो गाइस देखिए मैं उसका आपको लाइव उसका साउंड आपको सुना देता हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आपने सुन लिया ये साउंड किसका है, उसकी टाइमिंग चेन का है या टैपेट का है। तो वो साउंड में आपको उसका जो हेड कवर खोल के आपको सामने लाइव दिखा देता हूँ कि ये टाइमिंग चेन का आवाज़ आ रहा है या उसकी टैपेट का, और उसको रोकने में तो गाइस देखिए ये आवाज़ आपने सुन ली। तो आपको क्या करना है, उसका जो हेड कवर है वो आपको ओपन करना है। तो गाइस देखिए हेड कवर ओपन करने के लिए पूरा जो उसका 8 mm का बोल्ट है वो आपको ओपन करना पड़ेगा। देखिए तो पूरा 4 बोल्ट है वो उसका ओपन करने के बाद आपको शायद पता चलेगा कि वो साउंड किसका है। तो गाइस आपको लगता है उसकी टाइमिंग चेन का साउंड है या उसका टैपेट का साउंड है। तो वो साउंड आपको पूरा उसका कवर ओपन करने के बाद देखिए 2 बोल्ट है और उसका लेफ़्ट और राइट साइड 8 mm का जो बोल्ट है वो बोल्ट ओपन करने के बाद आपको उसके साउंड के बारे में जानकारी लाइव मिलेगी। तो देखिए ये बोल्ट में ओपन कर देता हूँ और उसकी जो साउंड आ रहा है वो इसके साउंड के बारे में आपको लाइव दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए ये TVS XL 100 मेरे पास आई है और उसके जो साउंड का जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम को किस तरह सॉल्व किया जाता है इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। तो जो उसका 8 mm का जो बोल्ट है सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा और बोल्ट निकालने के बाद आपको पता चलेगा कि वो साउंड किसका है। तो गाइस देखिए आपको शायद मालूम होगा कि वो उसका टैपेट का आवाज़ है और उस गाड़ी में व्हील नहीं है। तो बट गाइस ऐसा नहीं है, आपको मैं लाइव दिखा देता हूँ। कभी टाइमिंग चेन का भी साउंड ऐसा ही आता है तो वो आपको टाइमिंग चेन चेंज कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए जो मैंने ओपन कर दिया है। तो गाइस देखिए सबसे पहले हम उसका वाल चेक करेंगे, इनलेट और आउटलेट। तो आपको उसको टाइमिंग मिला के सबसे पहले गाइस देखिए उसका आपको उसका वाल चेक करना है। तो देखिए इनलेट वाला वाल और आउटलेट वाल दोनों वाल को टाइमिंग में रखकर जो वाल फ्री होगा वो आपके सामने दिखेगा। तो सबसे पहले देखिए गाइस ये उसका इनलेट और देखिए इनलेट वाल, और देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ आउटलेट वाल। तो देखिए उसका जो एग्जॉस्ट वाला वाल में दिक्कत है। देखिए इसमें ज़्यादा प्ले हो गई है क्योंकि इस रॉकर में दिक्कत आई है, आप देख सकते हो। तो जो साउंड है वो उसका रॉकर का था और उसका जो टैपेट वाल में ज़्यादा प्ले हो चुकी है और वो प्ले की वजह से इसमें साउंड आ रहा है। तो गाइस देखिए उसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करते हैं। तो आपको क्या करना है, उसका 8 mm का रिंग पना लेके सबसे पहले वो वाल को आपको टाइट कर देना है, क्योंकि इस वाल को टाइट करके वो साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस देखिए अगर इस तरह भी सॉल्व नहीं हुआ तो आपको मानना पड़ेगा कि उसका टाइमिंग चेन का आवाज़ है। तो चलो आपको बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले उसका उसका जो वाल है वो एडजस्ट कर देते हैं। तो देखिए इस तरह उसका जो वाल का टाइमिंग है वो आपको एडजस्ट कर देना चाहिए। तो
गाइस जब वाल का एडजस्ट करते वक्त आपको उसका जो टाइमिंग है वो सही जगह पे रखना है, क्योंकि अगर आपने उसका जो टाइमिंग सही नहीं रखा तो कहीं गाड़ी स्टॉप भी हो सकती है और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो पाएगी, वो आपको ध्यान रखना है। तो गाइस देखिए, जब वाल टाइमिंग सेट करते वक्त आपको क्या ध्यान रखना है, उसका वाल है वो सेट करते वक्त उसका पिस्टन टॉप पर रहना चाहिए, कैमशाफ्ट फ्री होनी चाहिए, तभी उसका सही टाइमिंग मिलेगा। तो जब गाइस देखिए इस तरह मैंने उसका जो वाल टेपेट पूरा कर दिया है और देखिए गाड़ी भी स्टार्ट हो कर दी है और उसका जो बोल्ट है वो बोल्ट में फिट। तो गाइस देखिए उसका टैपेट कवर मैंने फिटिंग कर दिया है। अब देखिए उस गाड़ी को लाइव स्टार्ट करके उसका वॉल्यूम मैं आपको दिखा देता हूँ, जो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, उससे सारे टू व्हीलर के लक के रिलेटेड वीडियो हम बनाएंगे।